गाइस तो मैं एक फ्रूट का आज गिव अवे करने वाला हूँ। हाँ गाइस तो अगर आपको ये साउंड फ्रूट का गिव अवे जीतना है तो आपको सिंपली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, कमेंट में अपनी आईडी लिखनी है। और हाँ, मैं एक और शॉर्ट डालूँगा इसकी तरह जिसमें मैं एग्जैक्ट डेट बताऊँगा कि इस साउंड फ्रूट का गिव अवे किस डेट और किस टाइम पे होने वाला है। और उस टाइम फिर आपको मुझे ज्वाइन करना है, तब आपको ये साउंड फ्रूट फ्री में मिलेगा। ओके गाइस, बाय।